मैंने सोचा लाइट ऑफ करके ऐसा वाला सेटअप। लाइट बंद कर दोगी तो व्यूवर्स बचेगा कैसे? फेस गायब, लाइट गायब और कंटेंट भी। तो भाइयों, मैं हूँ टेक्सियो और आज हम रोस्ट करने वाले हैं पायल गेमिंग को। वैसे तो मैं इसे रोस्ट करने नहीं वाला था, बट रहा नहीं यार, ऐसी कुछ हरकतें ही ऐसे। तो चलो फिर आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। सॉल्व दिस रिडल। वो क्या चीज है जो किसी का बड़ा होता है तो किसी का छोटा होता है, पर शादी के बाद हर पति अपनी पत्नी को दे। अगर ये सब हरकतें करने के बाद कोई अपने आप को गेमर बोले, तब तो मैं पुनीत सुपरस्टार को लॉर्ड गेमर बोल दूं। और पायल गेमिंग मैंने आपको गेमर बोल दी है, पर ये पता उसके चैनल पे गेमिंग